भाई आप जैसा कि देख सकते हो हमारे पास हमारी मारुति रिट्स है, जिसमें भाई फ़ैन की प्रॉब्लम ये आ रही है कि जब हम लोग उसका फ़ैन ओपन कर रहे हैं ना, तो ये देखो एक पे तो कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं कर रहा है, वैसे इसको और बढ़ा रहे हैं। देखो अभी बिल्कुल कम हो गई, बट जैसे हम इसका ऑन कर रहे हैं कुछ ये ओपन वाला देखो आवाज़ करने लगा। और यूजुअली ये आवाज़ किस रीज़न से आ रही है, कहाँ से आ रही है, क्यों आ रही है, आप बताओ ज़रा मेरे को कमेंट में। कमेंट करके ज़रूर बताओ कि इसकी क्या प्रॉब्लम है, कैसे घर पे रिजॉल्व कर सकते हैं या बाहर ही लेके जाएं। अपनी मतलब टिप्स के हिसाब से मेरे बताओ मेरे को क्या करना चाहिए। बिकॉज भाई देखो ये खूब ज़्यादा दिक्कत कर रही है, देखो है पूरी पूरी आवाज़ आ रही है गाड़ी से, और ये चलते समय ज़्यादा प्रॉब्लम करती है। और जब वो घूम रोटेशन वाला ऑन करो ना तो सबसे ज़्यादा कर रही है। तो भाई कमेंट में बताओ।